Dear learners, welcome back to our channel. Today I'm going to discuss The Little Black Boy, Class 6 Literature English, Chapter 8. So I will discuss all question answer along with your reference questions. Listen very carefully and see. You can see very well The Little Black Boy, and I have already discussed the poem. And now, today I am going to discuss all question answer. So, very carefully you have to learn. Now, time to answer. Reference to the context. Read these lines taken from a poem and answer this question and that follow. First of all, we have a line. Read carefully this line and back to back answer these questions. And I am a black, but oh, my shawl is white. White as an angel is the English child, but I am black as if bereft of light. So now I have questions. Who is the speaker of this particular line? Who is the speaker? ये जो line यहाँ दी गई है उसका speaker कौन है? कौन बोल रहा है इस line को? Now your answer will be the speaker is the little black boy from William Black's poem The Little Black Boy. यहाँ पर speaker कौन है? वो छोटा सा black बच्चा जो कि William Black के poem में दी गई है. Okay. Now we have question number B. Question number B is who is English child? You have to reply carefully. So your answer will be the English child refers to a white child symbolizing innocence and purity. यहाँ पर English child किसको refer किया गया है? As a white child. और वो किसका symbol है? Innocence and purity. वो एकदम मासूम innocence बच्चा और शुद्धता purity का symbol है वो. Now the third question C. Question C is what does the speaker mean by saying my shawl is white? A speaker का क्या मतलब है यहाँ पर? वो जो कह रहा है कि मगर मेरा दिल, मेरा जो, मेरी जो आत्मा है, मेरी जो शॉल है वो वाइट है, इसका क्या मीनिंग है? Your answer will be by saying my shawl is white. The speaker means that although his skin is black but soul is pure. कहने का मीनिंग है कि भले ही शरीर उसकी स्किन उसकी त्वचा काली है लेकिन उसका जो दिल है उसकी जो आत्मा है वो प्योर है, वो शुद्ध इनोसेंट है, स्पिरिचुअल है, जस्ट लाइक द वाइट इंग्लिश चाइल्ड, जैसे कि किसी सफ़ेद इंग्लिश चाइल्ड की तरह होता है. नाउ द क्वेश्चन नंबर डी. व्हाट इज़ द कंपैरिजन बीइंग मेड हियर बाय द स्पीकर? तो यहाँ पर कंपैरिजन क्या है मेड हियर बाय द स्पीकर? स्पीकर के द्वारा जो कंपैरिजन किया गया वो क्या है? Now your answer will be the speaker is comparing the color of a skin of his shawl. तो अपने शरीर के कलर को वो किसके साथ कंपेयर कर रहा है? अपनी आत्मा के कलर से. His skin is black but its soul is white, pure and divine. मगर उसका जो शॉल है उसकी जो आत्मा है वो एकदम वाइट है, प्योर है और डिवाइन है, पवित्र है. Now the E number question. Question number is which words indicate that the speaker feels he is deprived of something? So कौन सा word है जो indicate करता है कि जो वो speaker है वो बेचारा खुद को deprived feel करता है किसी चीज़ से? Deprived का मतलब होता है बच्चों वंचित रहना, किसी चीज़ से वंचित महसूस करता है, किसी का अभाव महसूस करता है. वो कौन सा word है जो indicate किया है? You have to choose the particular word. Now your answer is the word bereaved. The word bereaved of light. Bereaved of light indicate the speaker feels deprived of something, especially light or a sense of a spiritual equality and acceptance. तो ये जो word है bereaved of light, यही उनको indicate करता है. और यही जो है ये word
deprived of something है, feel करता है वो बच्चा. Now the second question, we have another line, and we are put on earth a little space that we may learn to wear the beams of love. And this black body is, and his sunburnt face is but a cloud and like a is but a cloud and like a shady grove. So now again we have a line. Read carefully and give the answer. Okay. So we have again a line. Now your question is, who is the speaker of these words and who is being spoken to? Question one is, who is the speaker of these words and who is being spoken to? यहाँ पर speaker कौन है and who is being spoken to? और ये जो words हैं किससे बोला जा रहा है, किनके साथ बात हो रही है ना, कौन बोल रहा है और किसके साथ बात हो रही है, किसको बोल रहा है. Now your answer will be, the speaker is the little boy. Speaker यहाँ पर कौन है, वो छोटा बच्चा, वो little black boy है. And he is speaking to white English child and possibly to the reader as well. Reader से बोल रहा है ना, कि वो English child कौन हो सकता है, possible है कि वो reader से भी बोल रहा है, reader as well. वो English white child से बोल रहा है और पढ़ने वालों से बोल रहा है. Now next question is, question number B. Why according to the speaker are we put on this earth? Speaker के अनुसार हमें इस धरती पर क्यों रखा गया है ना, speaker के according हमें इस धरती पर क्यों put किया गया है, क्यों रखा गया है. Your answer will be, according to the speaker, we are put on the earth to learn, to endure and accept the beam of love, है ना, and symbolizing divine or spiritual love. तो क्या बोला जा रहा है कि according to the speaker हमें यहाँ पर क्यों रखा गया है, तो हमें यहाँ पर learn to endure and accept the beams of love, हमें प्रेम की किरणों को स्वीकार करने के लिए और ईश्वरीय divine को स्पिरिचुअल लव को एक्सेप्ट करने के लिए, सीखने के लिए रखा गया है. नाउ क्वेश्चन नंबर सी, हुज बीम ऑफ लव डू वी हैव टू बियर. हमें किनके लव को बेयर करना है, किनके लव को हमें झेलना है, सहना है, ठीक है, किनके लव वाली किरणों को, प्रेम की किरणों को हमें वेयर करना है, हमें सहना है या झेलना है. नाउ योर आंसर विल बी, वी हैव टू बियर द बीम्स ऑफ गॉड्स लव विच द बॉय लर्न फ्रॉम हिज मदर. हमें गॉड के लव को बेयर करना है जो हम अपनी माँ से सीखते हैं. नाउ क्वेश्चन नंबर डी इज, व्हाट आर द टू थिंग्स दैट द ब्लैक बॉडीज ऑफ कंपेयर टू. दो चीज़ें क्या है जो ब्लैक बॉडी कंपेयर करते हैं. योर आंसर विल बी, द ब्लैक बॉडीज आर कंपेयर टू क्लाउड एंड शैडी ग्रोव्स, सिंबलाइजिंग टेम्पररी कन्वेरिंग्स दैट हाइड देयर इनर डिविनिटी. द ब्लैक बॉडीज आर कंपेयर टू क्लाउड एंड शैडी ग्रुप्स, क्लाउड के साथ और छायादार समूह के साथ तुलना किया गया है. छायादार ग्रुप्स के साथ, उपवन के साथ, बगीचे के साथ तुलना किया गया है, ठीक है, और जिसका सिंबलाइज किया है, सो वो अस्थिरता का प्रतीक है, टेम्प्रेरी है ये चीज़ें, लेकिन इनर, जिनकी की इनर जो डिविनिटी है, जो उसका डिवोशन है, वो हाइड किया हुआ है. नाउ आंसर दिस क्वेश्चन इन 30 to 40 वर्ड्स. ओके, फर्स्ट क्वेश्चन इज
What is the little black boy confused about? वो जो little black boy था किस बारे में confused था बेचारा? Your answer will be, the little black boy confused about why he is black. वो बेचारा सवाल खुद से करता था कि क्यों मैं काला क्यों हूँ? As he associates blackness with being deprived of light and divine love. और वो किससे इस चीज़ को associate कर रहा था, जोड़ रहा था? Blackness with being deprived of light and divine love. कि जो ये light and divine love है उससे मैं क्या हूँ, वंचित रह गया हूँ, deprived हो गया हूँ. He believed his soul is white. वो जानता था कि उसे विश्वास था कि उसका दिल जो है white है. He should be equally loved. और वो क्या चाहिए, उसे क्या चाहिए? वो चाहता था कि सब द लिटिल ब्लैक बॉय कन्फ्यूज अबाउट वाई ही इज़ ब्लैक. किस मैटर में वो कन्फ्यूज था कि वो काला क्यों है, और वो इस चीज़ को किससे एसोसिएट कर रहा था? ब्लैकनेस को किसके साथ? बींग डिप्राइव्ड ऑफ लाइट एंड डिवाइन लव. इसके साथ वो वंचित रह गया है. उसको क्या लगता था कि मैं काले के चलते से, काले होने के वजह से मैं लाइट ऑफ डिवाइन लव से मैं क्या हो गया हूँ, डिप्राइव्ड हो गया हूँ. ही बिलीव हिज सॉल इज वाइट. उसे पूरा विश्वास था कि उसका जो दिल है वो एकदम वाइट है. एंड दस ही शुड बी इक्वली लव. और उन्हें भी एक इक्वल लव चाहिए. नाउ द सेकंड क्वेश्चन. सेकेंड क्वेश्चन इज, फ्रॉम होम डिड द बॉय लर्न हिज लेसन ऑफ लाइफ. किससे उस बच्चे ने जिंदगी का जो है लाइफ, लेसन ऑफ लाइफ सीखा था, जीवन का पाठ सीखा था, ज्ञान सीखा था? योर आंसर विल बी, द बॉय लर्न हिज लेसन ऑफ लाइफ फ्रॉम हिज मदर. अपनी माँ से सीखा था उसने लेसन ऑफ लाइफ. Who taught him that physical differences are temporary? वो क्या बोलती थी उनकी मम्मी कि बेटा जो physical differences वो है ना, जो शारीरिक असमानताएँ हैं वो temporary है, वो कुछ दिन की है बस. That God's love shines equally all souls regardless of skin color. कि God का जो love है वो सबके लिए equal है ना, skin के color कोई मायने नहीं रखता है बेटा. And the third question, why according to the boy's mother have we been put on earth? कि उस बच्चे की माँ के according हमें इस दुनिया में क्यों रखा गया है? Your answer will be, according to the boy's mother, बच्चे के माँ के अनुसार, we have put on earth to learn how to endure and bear God's love. कि कैसे हम भगवान के love को बेयर कर पाते हैं, सह पाते हैं, सीख पाते हैं चीज़ों को, इसीलिए हमें दुनिया में रखा गया है. सिम्बलाइज किया गया है बाई द बीम ऑफ लव. प्रेम की किरणों के साथ हमें सिम्बलाइज किया गया है, बीम ऑफ लव के साथ. विच टीच अस स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ, जो हमें आध्यात्मिक स्ट्रेंथ देता है, ये इस चीज का लेसन सिखाता है. Now the fourth number question, why does the mother compare their bodies to? Mother क्यों compare करती है उनके bodies को? Your answer will be, the mother compares their bodies to a cloud and a shady grove. उनकी मम्मी जो है उनके बॉडी को किसके साथ compare कर रही है? Cloudy के साथ, cloudy, cloud के साथ कर रही है, बादल के साथ कर रही है, और अस्टेवी ग्रुप के साथ, शैडी ग्रुप के साथ कर रही है. जैसे कि जब छायादार उपवन के तौर पर उसकी माँ उसकी बॉडी को कंपेयर कर रही है. सजेस्टिंग दैट दी फिजिकल बॉडी इज टेम्प्ररी. वो ये भी कह रही हैं कि जो फिजिकल बॉडी होती है वो टेम्प्ररी होती है. एंड कॉन्सील्स द ट्रू डिवाइन नेचर ऑफ द सोल. और जो है कंसील कर लिया जाता है, छुपा लिया जाता है ट्रूथ को, नेचर ऑफ द सोल, जो आत्मा का जो नेचर होता है, जो डिवाइन नेचर होता है आत्मा का, उसको अंदर छुपा लिया जाता है, हाइड कर दिया जाता है. नाउ द क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट विल हैपन व्हेन वी हैव लर्न टू बियर गॉड्स लव. क्या होगा जब हम गॉड के
लव को वेयर करना सीख लेंगे तब क्या होगा? योर आंसर विल बी, वेन वी हैव लर्न टू वेयर गॉड्स लव, फिजिकल डिफरेंसेस विल नो लॉन्गर मैटर। जब हम लोग इस चीज़ को सीख लेंगे कि डिफरेंसेस, फिजिकल डिफरेंसेस कुछ नहीं होता, इस चीज़ को हम लोग सीख लेंगे, एंड ऑल सॉल्स वे यूनाइट्स इन गॉड्स डिवाइन लव। और जो सॉल होता है जो यूनाइट होता है गॉड के डिवाइन लव से, बोथ द ब्लैक बॉय एंड द वाइट बॉय विल इक्वली शेयर इन गॉड्स इंटरनल जॉय। और जो ये ब्लैक बॉय है और वाइट बॉय है वो क्या होगा, दोनों इक्वल रहेंगे गॉड्स के इंटरनल जॉय में, दोनों का इक्वल शेयर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डज द ब्लैक बॉय से टू द वाइट बॉय? ब्लैक बॉय वाइट बॉय से क्या कहता है? द ब्लैक बॉय टेल्स द वाइट बॉय दैट ही विल प्रोटेक्ट हिम फ्रॉम द हीट ऑफ गॉड्स। वो क्या बोलता है कि वो मुझे प्रोटेक्ट करेगा गॉड के हीट से, गॉड्स लव, अनटिल द वाइट बॉय इज़ रेडी टू एक्सेप्ट इट फुल्ली। और वो वाइट बॉय क्या कर लेता है, इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेता है कि हाँ ठीक है। एंड ही एक्सप्रेसेस कंपैशन एंड डिज़ायर फॉर यूनिटी इन गॉड्स प्रेजेंस। और वो कैसे एक्सप्रेस करता है गॉड के कंपैशन को, उनके डिज़ायर को, और फॉर यूनिटी इन गॉड्स प्रेजेंस, और गॉड की मौजूदगी कि एकता में क्या है, एकता में गॉड की प्रेजेंस है, गॉड की मौजूदगी है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन इज, आई विल शेड हिम फ्रॉम द हीट टिल ही कैन बियर टू लीन इन जॉय अपॉन आर फादर्स की फादर्स नी। व्हाट डज दिस लाइन मीन्स, हु इज बीइंग रेफर टू एज अ आवर फादर? तो यहाँ पर आवर फादर किसको कंसीडर किया गया है, इन लाइनों में आवर फादर किसको कंसीडर किया गया है? सो योर आंसर विल बी, द लाइन मीन्स ब्लैक बॉय, द लाइन मीन्स द ब्लैक बॉय विल शील्ड दिट वाइट बॉय फ्रॉम गॉड्स इंटेंशन लव एंड अनटिल ही रेडी टू एक्सपीरियंस इट फुल्ली। तो ये जो ब्लैक बॉय है क्या बोल रहा है कि हम गॉड के इंटेंशन को, उनके लव को, उनके लव को हम क्या करेंगे, रेडी हैं सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करने के लिए, पूरी तरह से रेडी हैं वो फुल्ली। आवर फादर रेफर टू गॉड, और यहाँ पर फादर किसको कंसीडर किया गया है, गॉड को, है ना, गॉड को। द लविंग फादर ऑफ ऑल, सभी के वो लविंग फादर हैं, हु एम्ब्रेसेस बोथ बॉयज इक्वली, जो दोनों को एक समान देखते हैं, क्योंकि गॉड की नज़र में ना कोई बड़ा होता है ना छोटा होता है, ना ब्लैक होता है ना वाइट होता है, गॉड ट्रीट इक्वली बोथ। तो गॉड सबको एक जैसा ट्रीट करते हैं, सभी पर अपनी कृपा एक जैसा बनाए रखते हैं। नाउ आई थिंक वी हैव ऑलरेडी फिनिश्ड आवर क्वेश्चंस, आपको पसंद आया होगा, और अगर कोई कमेंट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर पुट करें, आई विल रिप्लाई। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।